ओके डियर स्टूडेंट्स, तो आज हम लोग पढ़ें कुछ न्यूमेरिकल्स देखेंगे डीसी बायसिंग के ऊपर। प्रीवियस क्लास में हम लोगों ने डीसी बायसिंग ऑफ जेफेट के बारे में पढ़ा था, जिसमें कि हमने सेल्फ बायस के बारे में, फिक्स बायस के बारे में और वोल्टेज डिवाइडर बायस के बारे में पढ़ा था। इन तीनों पे हम लोग एक एक न्यूमेरिकल देखेंगे यहाँ पे और फिर एक एग्जाम्पल के तौर पर उसको सॉल्व करेंगे। तो चलिए देखते हैं। Okay, here is the first example. The first example, you can see, determine the following for the given network where IDSS is equal to, IDSS ki value is already given here, VP is equal to minus 6 volt, pinch of volt, RD is 3.5 kilo ohm, VGG is value is minus 3 volt, VDD value is 35 volt, and RG is 2 mega ohm. And you have to find it out, VGS, VDS, VG, VD and VS, all these value. And this is the figure diagram which I have given. So when you see this diagram, we'll find it out that there is no source is attached here, and also VGG is given, so that it means that it is nothing but fixed bias question. Okay, so for the fixed bias question, what we'll do, we'll solve out and apply it. And I have already written this important note, because in the last section when we are doing DC biasing, usme bhi hum logon ne isko important notes ke taur pe dekha tha, kya IG 0, so IG RG is equal to 0 ho jayega, ID ki value IS ke barabar hoti hai, aur ye Shockley equation ID is equal to IDSS 1 minus VGS by VP ka whole square. Chaliye start karte hain step 1. First step mein kya karenge hum? Apply karenge KVL in gate to source circuit, ya direct hum formula bhi use kar sakte hain. To so here to gate circuit we are going to apply the KVL, and KVL just for in two line that here this is plus to minus, this is plus, and it is minus, so it will become minus VGG. Again here RG and IG becomes zero, and then across this one it is nothing but VGS plus to minus. So equation will be nothing but VG minus VGG minus VGS is equal to zero. So minus VGG is equal to VGS, and already the value of VGG is given minus 3 volt. So VGS will become minus 3 volt. So first we found out the value of VGS. Now we'll again we found VGS, IDSS value is given, VP value is given. So using Shockley equation in step two, using Shockley equation, we can find out the value of ID. So what is the formula for ID? ID is equal to IDSS 1 minus VGS by VP ka whole square. So everything is given. IDSS is equal to 12 milliampere. 1 minus VGS value is just found out 3 volt, and VP is given minus 6 volt. So when we calculate it out, we get 12, 1 minus 3 divided by 6 is equal to 0.5 ka square, and the value you will be getting, ID is equal to 3 milliampere. So step number 3, because we found VGS, we found ID, so we need to find out the VDS. To find VDS, we'll apply the KVL in the gate drain to source circuit, in this circuit here to here. So here what is there? VDD, then in this equation ID and RD current is flowing, so ID RD and minus VDS is equal to 0, so VDS will become VDD minus ID into RD. Okay, already this equation, already we have seen it out, we directly use this formula also, but for this purpose, because in this case you don't require to remember this formula, isliye hum log jo hai isko solve kar. So okay, so now what you are doing out here, we have find out our VDS, already VDD value 35 volt diya hua hai, ID ki value already humne nikala 3 milliampere, aur into yahan pe into hai into 3.5 किलो ओम जो है आरडी की वैल्यू दी हुई है, यहाँ पे आरडी इज इक्वल टू ऑलरेडी गिवन हियर 3.5, दिस इज आरडी वैल्यू, सो यहाँ पे आरडी हमने 3.5 पुट कर दिया, एंड वी गॉट वीडीएस इक्वल टू 35 माइनस दोनों का मल्टीप्लिकेशन 10.5 हो गया, एंड देन इज इक्वल टू नथिंग बट 24.5, सो वी गॉट वीजीएस आल्सो एंड वीडीएस आल्सो. नाउ इन स्टेप 4 वी विल फाइंड ऑल दिस वैल्यू, ऑल द वोल्टेजेस व्हिच इज रिक्वायर्ड, लाइक वीजी, वीडी एंड वीएस. फॉर दैट first of all we find VS. VS is equal to nothing but IS into RS, but yeah, there is no RS, RS is zero, so this value is nothing but zero. This means no resistance across the source, so that VS is equal to zero.
As you know that we can write VDS is equal to VD minus VS. Here VDS, because here VS is zero, VS पहले से ही मतलब यहाँ पे zero है, तो हमारा VDS की value क्या हो जाएगी, VD की बराबर हो जाएगी, जो कि 24.5 के बराबर। Similarly VGS is equal to हम VG minus VS लिख सकते हैं, और in this case also VGS की value VG के बराबर है, so it is also nothing but -3 volt. Okay, so this is the first and very simple equation for a fixed bias. How we found out fixed bias? Because there is a no resistance across the source. Now we see the next type of example of self bias. Okay, so we see here next question, second example, and here we need to find out VGS. You can see here VGS, ID also, IVDS also, VG, VD, and VS as per that last question. But for the given figure, this is the given figure. And the given is IDS is equal to 8 milliampere. VP pinch up voltage is -6 volt again. RD drain resistance already it is given 3.3 kilo ohm. RS is also given. VDD value is given 20 volt. And RG is equal to 1 mega ohm. As you can see this circuit and important notes already in each and every questions I am giving it out so that you 3 to 4 times you will see that already you will remember ki kya hai ye. IG is equal to 0 होता है, तो IG RG 0 हो जाएगा, ID की वैल्यू IS के बराबर होगी, और शॉकली इक्वेशन जो होगा ID is equal to IDSS 1 minus VGS by VP का whole square. इस सर्किट में अगर आप देखोगे तो यहाँ पे सोर्स रेजिस्टेंस भी लगा हुआ है, बेस में एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है, लेकिन बेस में कोई वोल्टेज नहीं है, और इस वजह से ये जो सर्किट है वो है सेल्फ बायस सर्किट. ओके, सेल्फ बायस सर्किट को ध्यान में रखते हुए यहाँ भी हम लोग सिंपली फॉर्मूला याद ना करके डायरेक्टली एक छोटा सा इक्वेशन या केबल यहाँ लगा देंगे और एक केबल यहाँ लगा देंगे. तो स्टेप नंबर वन में हम क्या करते हैं, स्टेप नंबर वन में हम केबल कर देते हैं गेट टू सोर्स सर्किट. जब हम यहाँ पे केबल लगाते हैं तो देखो यहाँ पे ये आरजी है 1 मेगा ओम और आईजी तो ऑलरेडी 0 होता है, तो ये तो 0 हो गया, क्या बचा, प्लस से माइनस ये वीजीएस बचा, यानी कि ये माइनस वीजीएस, एंड देन ये बचा. तो हियर माइनस आईएस इनटू आरएस हो गया, क्योंकि यहां से जब हम चल रहे हैं यहां से यहां तक, तो ये तो वैल्यू 0 हो गई क्योंकि आरजी इनटू आईजी 0 हो गया, सिर्फ वीजीएस बचा और ये वीएस यानी कि आईएस इनटू आरएस बचा, है ना. तो इसलिए हमने वीजीएस इज इक्वल टू आईएस आरएस लिखा है, माइनस वीजीएस और ये भी माइनस में होगा इज इक्वल टू 0, क्योंकि आईएस इज इक्वल टू आईडी होता है हमेशा, तो यहां पे हमने क्या किया, आईडी इनटू आरएस कर दिया, और फिर यहाँ पे ID is equal to, because यहाँ पे दोनों अननोन है, ID भी अननोन है, VGS भी अननोन है, तो हम ID की वैल्यू VGS के टर्म में फाइंड आउट करते हैं, VGS by RS and it becomes minus VGS divided by 1 kilo. This is equation number 1. So यहाँ से हम डायरेक्ट ID की वैल्यू या VGS की वैल्यू नहीं निकाल पाए, हम क्या करेंगे, स्टेप नंबर 2 शॉकले इक्वेशन का यूज करेंगे. ठीक है, शॉकले इक्वेशन हम जानते हैं क्या होता है, ID is equal to IDSS 1 minus VGS by VP का होल स्क्वायर. अब यहाँ पे दो अननोन है, आईडी और वीजीएस, तो हम क्या करेंगे, दोनों में से किसी एक को दूसरे के टर्म में कन्वर्ट कर लेंगे. तो यहाँ पे हमने क्या कर रहे हैं, आईडी को वीजीएस के टर्म में कन्वर्ट किया, तो जहां भी आईडी है वहां पे हम क्या कर रहे हैं, वीजीएस पुट कर दे रहे हैं. अब ये इक्वेशन नंबर 1 का जो वैल्यू है यहाँ पे पुट कर दे रहे हैं, तो आईडी इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, माइनस वीजीएस बाई 1 किलो ओम, और आईडीएसएस की वैल्यू 8 मिली एम्पियर दे रखी है, 1 माइनस वीजीएस हमें निकालना है, और वीपी की वैल्यू -6 वोल्ट दी हुई है ना, तो ये माइनस माइनस बन गया प्लस, और ये हम लिख सकते हैं 6 प्लस वीजीएस डिवाइड बाय 6, 8 जो 8 है यहाँ पे 8 को हम यहाँ लेके चले गए, तो 8 इंटू 1 किलो एम्पियर, ये मिली एम्पियर में है और ये किलो ओम में है, तो दोनों आपस में कैंसिल आउट हो जाएंगे, और ये बन गया 6 प्लस वीजीएस बाय 6 का होल स्क्वायर. इसको 6 को अगर मैं बाहर निकालूंगा स्क्वायर से तो ये 36 हो जाएगा, है ना, तो ये 36 से ऊपर यहाँ मल्टीप्लाई हो जाएगा, 36 डिवाइड बाई 8 इंटू यहाँ पे ऊपर माइनस वीजीएस होगा, तो जो हमें वैल्यू मिलेगी वो हो जाएगी -36/8 इंटू वीजीएस इज इक्वल टू, इसको हम ए प्लस बी का होल स्क्वायर के फॉर्मूले में डालेंगे तो हो जाएगा ए स्क्वायर यानी कि 6 का स्क्वायर 36, वीजीएस का स्क्वायर, एंड ये 2 इंटू ए इंटू बी यानी कि 2 इंटू 6 इंटू ए यानी कि 12 वीजीएस हो गया, है ना. और इससे हमें एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन फॉर्म होगा, क्योंकि 36/8 को हमने किया तो -4.5 वीजीएस हो गया, सारी वैल्यू वीजीएस के टर्म में सिर्फ मिल रही है, और VGS को हम यहाँ पे एक साइड लेके चले जाएं तो हमारी वैल्यू क्या हो गई, 36 प्लस VGS का स्क्वायर
एंड ये 12 VGS है और उधर से माइनस इधर आके प्लस हो जाएगा तो टोटल 12 इनटू 4 हो जाएगा 16.5 VGS. यहाँ पे VGS है, बाय मिस्टेक ये छूट गया. सो ये हमारा इक्वेशन बना, क्वालिटी इक्वेशन. और इस क्वालिटी इक्वेशन को आप साइंटिफिक कैलकुलेटर के थ्रू या किसी भी दूसरे मेथड से आप सॉल्व करोगे तो यू विल गेट, जनरली साइंटिफिक कैलकुलेटर सारे इंजीनियरिंग स्टूडेंट्स को अलाउड होते हैं, तो जस्ट यू विल यूज दैट एंड यू विल फाइंड आउट द वैल्यू VGS इज इक्वल टू -2.58 एंड 13.912. क्योंकि क्वालिटी क्वेश्चन है इसलिए हमेशा दो वैल्यू मिलेगी. अब इसमें क्या है कि दोनों में से कौन सी वैल्यू सही होगी, सिर्फ एक ही वैल्यू हमारा करेक्ट वैल्यू होगी, तो हम क्या करेंगे उसके थ्रू फ्रॉम इक्वेशन वन से हम क्या करेंगे VGS ID की वैल्यू निकाल लेते हैं. ID इज इक्वल टू क्या हो जाएगा, माइनस VGS बाई वन. तो माइनस पहले से दिया हुआ है एंड माइनस VGS बाई वन पुट करेंगे तो क्या आ जाएगी वैल्यू 2.5 मिली एम्पियर. उस तरीके से अगर मैं सेकेंड वैल्यू निकालू ID की तो निकल के आएगी 13.918 मिली एम्पियर. दैट इज नॉट वैलिड. So why it is written here not valid? Because 13.918 की जो वैल्यू है वो IDSS से ज्यादा है. इसी IDSS की वैल्यू कितनी है 8 मिली एम्पियर. तो 8 से ज्यादा ID की वैल्यू कभी नहीं हो सकती. इसीलिए जो है ID ये वैलिड नहीं होगा. वैलिड कौन सा होगा, ID is equal to 2.5. ये चीजें ध्यान पे रखना, ये जो सेकेंड स्टेप है. क्योंकि इसमें फिक्स बायास में या वोल्टेज डिवाइडर बायास में आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन के थ्रू जो है वो आईडी और वीजीएस की वैल्यू निकालनी पड़ेगी. बिकॉज डायरेक्टली आपको यहाँ से फर्स्ट स्टेप से आईडी या वीजीएस की वैल्यू नहीं निकल पाएगी अनटिल अनलेस की पहले से प्रीवियसली गिवन ना हो, है ना. इसलिए यहाँ पे आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन सॉल्व करना पड़ेगा. तो यही मेन स्टेप है. इसके बाद तो आपको ज्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं आने वाली है. क्योंकि अगर यहाँ पे हमने आईडी की वैल्यू निकाल लिया जो कि 2.58 मिली एम्पियर है, यही हमारी करेक्ट वैल्यू है. तो ID निकल चुका है मैं हमारे पास, VGS भी निकल गया, then we'll find out all these value, VDS and VG, VD and all those values. So here in step 3, we'll apply KVL to the output circuit, यानी कि drain to source from here to here. Very basic, only three parts are there, 3 to 4 parts are there. This is nothing but VDD minus ID into RD across 3.3. इसके बाद ये VDS माइनस VDS हो जाएगा एंड ISRS. तो ये हमने इक्वेशन लिखा VDD माइनस ID इनटू RD माइनस VDS एंड माइनस ISRS. बहुत बार यूज कर चुके हैं हम लोग, कल ऑलमोस्ट हमें ध्यान पे याद हो गया होगा. सो VDS की वैल्यू क्या हो जाएगी, VDS इज इक्वल टू VDD माइनस, क्योंकि ये ID और IS दोनों बराबर होते हैं तो इसलिए हम ID को कॉमन ले लें और मिल जाएगा RD प्लस RS. और VDD की वैल्यू 20 दी हुई है, ID की वैल्यू 2.58 ऑलरेडी निकाल चुके हैं प्रीवियस वाले मिली एम्पियर में, और ये RD की वैल्यू 3.3 किलो ओम और इसकी वैल्यू 1 किलो ओम है. तो टोटल मिला के हो गया 3.3 इनटू 1 4 किलो ओम प्लस 1 4 किलो ओम. तो 20 माइनस 2.5 इनटू 4.3 तो इसकी वैल्यू हो गई 20 माइनस 11.094 एंड आपको VDS निकल गया 8.91 वोल्ट. तो VDS भी निकल गया यहाँ पे, GS भी निकल गया, ID भी निकल गया. अब हम जो रिमेनिंग ऑल वोल्टेजेस है उसको निकालेंगे इस यहाँ से. तो जैसा कि सबसे पहले हम क्या करते हैं, VS निकाल लेते हैं. VS मतलब यहाँ से यहाँ के बीच का वैल्यू, S से ग्राउंड. VS का मतलब S से ग्राउंड हो गया. तो VS का मतलब ये IS इंटू RS. तो IS को डायरेक्टली मैंने ID लिख दिया, दोनों वैल्यू पता है मुझे, ID भी पता है और RS भी पता है, तो इसलिए हमें वैल्यू क्या आ गई, VS इक्वल टू 2.58 वोल्ट. अगर VS निकल गया तो हमें बाकी वैल्यू VD और VG भी निकल जाएगा, क्योंकि VDS का फॉर्मूला, VDS को हम क्या लिख सकते हैं, VD माइनस VS. यहाँ पे हमें निकालना है VD की वैल्यू. D का मतलब देखो क्या हो गया, D यानी कि ये ड्रेन से लेके यहाँ से लेके ग्राउंड तक के वोल्टेज को हम लोग VD बोलेंगे, ये VD कहलाएगा. VG का मतलब क्या हो गया, गेट से, यानी कि गेट से लेके ग्राउंड तक के वोल्टेज को क्या बोलेंगे, VG बोलेंगे. तो अगर कहीं भी एक सिर्फ वोल्टेज सोर्स दिया हुआ है, VG VP व्हाटएवर इट इज, इट मींस दैट From respect to that point to ground. तो यहाँ पे VD निकालने के लिए क्या हो गया, VDS plus VS, है ना? दोनों वैल्यू हमारे पास पता है, VDS already यहाँ पे निकाल चुके हैं 8.9 और VS की वैल्यू 2.58 और ये मिलके क्या हो गया 11.48. उस तरीके से हम VG निकाल लेंगे, तो VGS is equal to लिख सकते हैं VG minus VS. VG को हम क्या लिखेंगे, VGS plus VS. So VG की वैल्यू ऑलरेडी VGS भी गिवन है एंड VS भी गिवन है. VGS की वैल्यू हम लोग माइनस 2.58 वोल्ट निकाल चुके हैं, VS की वैल्यू ऑलरेडी हम यहाँ पे 2.58 वोल्ट यहाँ पे निकाले हैं, तो VG की वैल्यू यहाँ पे क्या आ रही है, 0. तो इस तरीके से हमने सारी जो वैल्यूज है वो ऑलरेडी. अगर मान लो आपसे कोई VDG पूछता है कि आप फाइंड आउट कीजिए VDG की वैल्यू,
है ना। तो वी डी जी निकालने के लिए क्या करोगे आप, इसको लिख सकते हो वी डी माइनस वी जी, यानी कि वी डी ये हो गया ड्रेन से लेके ग्राउंड तक की वैल्यू, और वी जी की वैल्यू गेट से लेके ग्राउंड तक की वैल्यू, है ना। तो चूंकि दोनों के दोनों जो वैल्यू है ना, दोनों वैल्यूज है, आपको पता है वीडी भी निकाल चुके हो, वीजी भी निकाल चुके हो, तो आराम से वीडी जी निकाल सकते हो। तो कोई भी आपको वोल्टेज सोर्स निकालने के बोले बोले, आप इस तरीके से इजीली कैलकुलेट कर सकते हैं। हाँ, एक और चीज, वोल्टेज डिवाइडर बायस को सॉल्व करने के लिए भी यही तरीका अप्लाई करेंगे, सिर्फ अंतर क्या होगा, यहाँ पे एक वोल्टेज सोर्स जी गेट सोर्स लग जाएगा, वीजी निकाल लेंगे, ठीक है। लेकिन अभी जो नेक्स्ट हम क्वेश्चन करने जा रहे हैं वो वोल्टेज डिवाइडर बायस का, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंट क्वेश्चन करने जा रहे हैं, उसको हम देखते हैं लास्ट थर्ड एग्जाम्पल में। ओके, सो टुडेज थर्ड क्वेश्चन या लास्ट क्वेश्चन कह सकते हो कि है कि हम वोल्टेज डिवाइडर बायस का एक क्वेश्चन दिया हुआ है, और उस क्वेश्चन से पूछा जा रहा है कि फाइंड द वैल्यू ऑफ आर एस फॉर द गिवन सर्किट। गिवन सर्किट क्या, ये हमारी गिवन सर्किट है। इस सर्किट में इस सर्किट को देख के बता सकते हैं कि कौन सा सर्किट है, वोल्टेज डिवाइडर बायस का सर्किट है, बिकॉज गेट में दो आर वन एंड आर टू दो रेजिस्टेंस सोर्स दिए हुए हैं। इसमें क्या क्या गिवन है पहले देख लेते हैं, VGS भी गिवन है, R1 R2 भी गिवन है, एंड यहाँ से एक वोल्टेज V आउटपुट कर सकते हो या VD कर सकते हो, एक दिया हुआ 12 वोल्ट, यानी कि देख सकते हो ड्रेन से लेके ग्राउंड तक का ये वोल्टेज है, इसलिए इसका मतलब है कि इनडायरेक्टली VD हमारे पास गिवन है, VD ड्रेन से लेके ग्राउंड तक, है ना। और इसके बाद ये RD भी दिया हुआ 1.8 किलो ओम, और VDD की वैल्यू 16 दी हुई है। हमें बोला जा रहा है कि आप RS निकालिए। ओके, तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि इंपॉर्टेंट नोट में हमें ये चीज तो पता ही है कि IG 0 होता है, तो IG RG 0 हो जाएगा, और ID is equal to IS। यहां पे शॉकली इक्वेशन का हम यूज नहीं करेंगे, बिकॉज नहीं IDSS दिया हुआ है, नहीं VP दिया हुआ है, बिना इसका यूज किए हुए, इसलिए हमने मैं ये क्वेश्चन बता रहा हूँ, क्योंकि ये क्वेश्चन ऑलरेडी आप लोग आया हुआ है, क्वेश्चन AKT यूनिवर्सिटी एग्जामिनेशन 2013-14 में। तो लेट अस सॉल्व इट आउट। तो स्टेप वन में क्या करें, सबसे पहले हम वीजी फाइंड आउट करने पर, वीजी का मतलब क्या हो गया, सबसे पहले इसका इक्विवेलेंट सर्किट हमने इसको ड्रॉ कर दिया। इक्विवेलेंट सर्किट में क्या हुआ, इन बेस सोर्स में हमें यहाँ पे जैसे आप लोग याद होगा JFET करते थे, तो JFET में यहाँ पे VTH और यहाँ पे RTH निकालते थे, यहाँ पे क्या हो जाएगा VG एंड RG निकल जाएगा। चूंकि हमें RG निकालने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि RG कुछ भी होगा तो RG × RG क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, इसलिए सिर्फ हम क्या करेंगे VG फाइंड आउट करेंगे। और VG का फॉर्मूला एग्जैक्टली सेम है जैसा कि हमने VTH फाइंड आउट किया था, यहाँ पे VCC की जगह पे VDD हो जाएगा, VCC × RT होता था, यहाँ पे क्या हो जाएगा VDD × R2/R1+R2। ओके, सो इसके थ्रू हमें हमारी सारी वैल्यू गिवन है, आप देख सकते हो कि हमारे पास वैल्यू जो है वो VDD भी गिवन है 16, R2 भी दिया हुआ है 47, ये 47+91, यहाँ पे यूनिट हमने इसने लिखा क्योंकि दोनों किलो ओम में है, एंड यू विल गेट द वैल्यू VG = 5.45 वोल्ट। तो VG निकल गया हम लोग का गेट, लेकिन हमारा मकसद RS फाइंड आउट करने का, तो ये फाइंड आउट किया। इसके बाद हम जनरली हमारा तरीका क्या होता है कि गेट वाले में बेस में क्या करते हैं, KVL अप्लाई करते हैं। जब हम बेस में यहाँ पे KVL अप्लाई करेंगे तो मुझे मिलेगा VG − VGS − IS × RS, यानी कि ID × RS। VG तो हमारे पास पता है, लेकिन VGS भी पता है, लेकिन ID और RS दोनों अननोन है। तो हम कोशिश करते हैं कि सबसे पहले दोनों में से कोई एक वैल्यू निकल जाए, तो आराम से हम RS की वैल्यू निकाल सकते हैं। क्लियर, तो हम इसको अप्लाई करने के लिए यहाँ ये फॉर्मूला अप्लाई करते हैं, यहाँ से लेके यहाँ तक गेट टू ड्रेन टू सोर्स वाले में। तो ड्रेन टू सोर्स में जब फॉर्मूला मैं अप्लाई करूंगा तो क्या होगा, VDD − IDRT − VDS − IS × RS होता है, लेकिन ऑलरेडी हमारे पास VD की वैल्यू ड्रेन टू गेट की वैल्यू, ड्रेन टू ग्राउंड तक की वैल्यू दी हुई है, तो डायरेक्टली मैंने यहाँ पे VD = 0 लिख लिया, और इससे मुझे क्या निकल गया, ID निकल गया, VDD − VD एक साथ हो गया, और यहाँ पे ID × RD से RD यहाँ डिवाइड हो गया, और ID की वैल्यू यहाँ से निकल जाएगी। VDD 16 गिवन है, VD की वैल्यू 12 भी गिवन है, और RD = 1.8 दिया हुआ है, इससे ID की वैल्यू 2.2222 है, ऐसे है, तो हमने वहाँ पे 2.22 ले लिया मिलियन पे। ओके, जब ID निकल गया तो अब तो हमारे आराम से ये वैल्यू क्या होगी, RS की वैल्यू निकल जाएगी। चलिए निकालते हैं। ओके, सो लास्ट स्टेप में हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे लास्ट स्टेप में वी आर फाइंडिंग आउट ऑल, मतलब डिटरमाइन द वैल्यू ऑफ RS। तो RS निकालने के लिए आप बेस वाले इक्वेशन में भी KVL लगा सकते हो, या डायरेक्टली, क्योंकि हमें पता है कि VGS की वैल्यू क्या होती है, VG − VS होती है, तो हमें VG भी पता है, और VGS ऑलरेडी गिवन है क्वेश्चन में, VGS की वैल्यू जो है यहाँ पे −2 वोल्ट ऑलरेडी गिवन है ना। तो इससे हमें क्या निकल गया, VG
minus minus either g either aake minus ho gaya, so vg minus minus 2 and you will get vs is equal to 7.45. vgs is equal to vg minus vs, so hame nikalna kya hai, vs nikalna hai kyunki vs ki value id into rs hoti hai, is into rs. So vs is equal to ho gaya vg, vs yahan pe hai aur vs ko main idhar leke aa gaya और जी एस को इधर लेके आ गया, तो क्या बन गया VG माइनस VGS इज इक्वल टू VS. और यहाँ पे VS की वैल्यू, दोनों वैल्यू पता है मेरे, VG ऑलरेडी हम लोग फाइंड आउट किए 5.45 और VGS की वैल्यू माइनस 2 वोल्ट दिया हुआ है, तो इससे VS निकल गया. और अगर VS निकल गया तो फॉर्मूला तुम्हें पता है कि VS इज इक्वल टू क्या होता है, आई एस इंटू आर एस. VS का मतलब एस से लेके ग्राउंड, ये वोल्टेज, तो ये हमेशा क्या होता है, आई एस इंटू आर एस. IS का मतलब ID के बराबर होती है, तो ऑलरेडी ID भी हम लोग निकाल चुके हैं, इसलिए RS इक्वल टू क्या हो जाएगा, VS by ID. VS की वैल्यू 7.45, ID की वैल्यू हम लोग निकाल चुके हैं 2.22 मिली एम्पियर, है ना. तो हमें टोटल RS इक्वल टू कितना हो गया, 3.45 किलो. तो ये क्वेश्चन था वोल्टेज डिवाइडर बायस का, जो कि एक एग्जाम्पल हम लोगों ने तीनों का एक एक एग्जाम्पल करके अभी हमने देख लिया है. और उम्मीद है कि आपको ये सारा जो एग्जाम्पल है वो समझ में आया होगा. और कोई भी डाउट होता है, कोई प्रॉब्लम आती है, तो कमेंट बॉक्स में हमें मुझे बताएं, मैं जितना जल्दी हो सके इसका आंसर देने की कोशिश करूंगा. थैंक यू.